बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मानिया व्यारी यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम आपको ब्लू पर्सनाटा के एक पेयर की हिस्ट्री और इस एक पेयर से कितना मुनाफा हुआ ये बताएंगे। हमने लास्ट सीज़न शुरू होने से पहले लव बर्ड का एक पेयर ब्लू पर्सनाटा 4000 का ख़रीदा, जिसने सीज़न स्टार्ट में ही हमारे पास फर्स्ट क्लच में 4 एग ले किए और चारों एग माशाल्लाह फर्टाइल हुए। अल्लाह के फजल से चारों चिक्स ने ही सर्वाइव किया। इन चिक्स को सेल्फ करने के बाद फिर दूसरा क्लच लेने से पहले हमने उस पेयर को विटामिन और कैल्शियम से भरपूर गुज़ार दी, क्योंकि जो पेयर रिज़ल्ट देना उसकी केयर लाजमी करनी चाहिए। तो इसने दूसरे क्लच में माशाल्लाह 7 एग ले किए, जिसमें से 6 एग फर्टाइल और 1 अनफर्टाइल निकला। इस तरह हमारे पास 2 क्लच का रिज़ल्ट 10 चिक्स निकले, जो कि औसतन आज की कीमत के हिसाब से 30,000 के हैं। इस तरह हमने 4000 के एक पेयर से ही 30,000 कमा लिए। आइए अब हम आपको इस पेयर की हिस्ट्री शेयर करते हैं, ज़रूर देखिएगा। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।